बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वीवर्स, आज हमारा सफ़र है मेहरापुर से फैसलाबाद का रहमान बाबा एक्सप्रेस में। और रहमान बाबा एक्सप्रेस जो है वो अभी रोहड़ी जंक्शन रेलवे स्टेशन में पहुंची है और बाकी रौनकें जो हैं वो स्टेशन की जो है ना वो जारी हैं। हर तरफ जो है ना वो चाय, बिस्किट्स, अंडे गरम, अंडा पराठा की आवाज़ें लग रही हैं, सुन सकते हैं आप। अभी रोहड़ी रेलवे स्टेशन पे इस वक्त ये जो है मोइंजोदाड़ो एक्सप्रेस जो है वो खड़ी हुई है, जो कि कोटड़ी हैदराबाद वाले स्टेशन से चलती हुई रोहड़ी तक आती है। कोटड़ी से रोहड़ी बरास्ता दादू मोइंजोदाड़ो एक्सप्रेस। अब रोहड़ी रेलवे स्टेशन पे जो है ना अच्छी खासी रौनक है और ये रेक खड़ा हुआ है मोइंजोदाड़ो एक्सप्रेस का, और इस तरफ जो है ना सामने रहमान बाबा एक्सप्रेस खड़ी हुई है। रौनक है, हल्की फुल्की ठंड भी है रोहड़ी रेलवे स्टेशन पर, और मुसाफिरों से जो है ना प्लेटफॉर्म जो है ना वो भरे हुए हैं। हर चीज़ यहाँ मिल रही है, ये आप देखें तो नान, चने और मुख्तलिफ़ किस्म की सौगात भी यहाँ मौजूद हैं। ये सामने एक दुकान है, एक स्टॉल है, तो वहाँ जो है जो रिवायती किस्म की चीज़ें हैं वो भी मिल रही हैं। कल्चरल चीज़ें भी यहाँ मिल रही हैं, जिसमें सिंधी टोपी, अजरक, शॉल वगैरह, शिकारपुर का अचार, शिकारपुरी अचार। इसके अलावा खजूरें, जो कि यहाँ की जो है ना पैदावार है सक्खर और खैरपुर रीजन की, वो भी यहाँ मिल रही हैं। मुख्तलिफ़ किस्म की और चीज़ें हैं, तो वो भी यहाँ मौजूद हैं। काफ़ी बड़ा रेलवे प्लेटफॉर्म है ये रोहड़ी रेलवे स्टेशन का, और अभी जो है वो 41 अप कराक्रम एक्सप्रेस जो है रोहड़ी पहुंच रही है। ट्रेन जो है अभी 2 घंटे जो है 3 घंटे तकरीबन लेट जा रही है, 3 से सवा 3 घंटे। तो अभी रोहड़ी रेलवे स्टेशन पे अब की मुख्तलिफ़ ट्रेनें जो है ना वो पहुंच रही हैं, जिसमें कराक्रम एक्सप्रेस, उसके बाद अल्लामा इकबाल एक्सप्रेस और पाक बिजनेस एक्सप्रेस, पाकिस्तान एक्सप्रेस। यानी एक लाइन है तवील ट्रेन्स की, जो कराची से लाहौर, रावलपिंडी, फैसलाबाद होती हुई जाएंगी आगे। और डाउन ट्रैक्स पे भी हैं गाड़ियाँ, जिसमें फरीद एक्सप्रेस, ज़िक्रिया एक्सप्रेस और मिल्लत एक्सप्रेस, अल्लामा इकबाल एक्सप्रेस, तेज़गाम एक्सप्रेस, जो कि इनकी आमद जो है ना अभी शुरू हो जाएगी कुछ ही देर में। जो है ना फरीद एक्सप्रेस वो भी रोहड़ी रेलवे स्टेशन में पहुंचने वाली है, उसके बाद ज़िक्रिया, और इस तरीके से। उम्मीद करते हैं आपको हमारा ये व्लॉग पसंद आया होगा। व्लॉग पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपना और अपने गिरदो नवा के लोगों का खूब ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।